मैं अब विदा होता हूँ मेरे दोस्त। मैं अब विदा होता हूँ। मैंने मैंने एक कविता लिखनी चाहिए थी जिसे तू सारी उम्र पढ़ती रह सके। उस कविता में महकते हुए धनिया का जिक्र होना था, ईखों की सरसराहट का जिक्र होना था और सरसों की नाजुक शोखी का जिक्र होना था। उस कविता में पेड़ों से टपकती धुंध और बाल्टी में दूहे दूध पर गाती झागों का जिक्र होना था और जो भी शेष मैंने तेरे जिस्म में देखा उस सब कुछ का जिक्र होना था। उस कविता में मेरे हाथों की गट्ठों ने मुस्कुराना था, मेरी जांग की मछलियों पर तैरना था और मेरी छाती के बालों के नरम शाल में से सेक की लपटें उठनी थी। उस कविता में तेरे लिए, मेरे लिए और ज़िंदगी के सारे रिश्तों के लिए बहुत कुछ होना था मेरी दोस्त। लेकिन लेकिन बहुत ही बेस्वाद है दुनिया के इस उलझे हुए नक्शे से निपटना। और अगर मैं लिख भी लेता वो शगनों भरी कविता तो उसने यूं ही दम तोड़ देना था। तुझे और मुझे छाती पे बिलखते छोड़कर मेरी दोस्त कविता बहुत ही शक्तिहीन हो गई है, जबकि हथियारों के नाखून बुरी तरह बढ़ आए हैं और अब हर तरह की कविता से पहले हथियारों से युद्ध करना बहुत ज़रूरी हो गया है। युद्ध युद्ध में हर चीज़ को बड़ी आसानी से समझ लिया जाता है, अपना या दुश्मन का नाम लिखने की तरह। और इस हालत में मेरे चुंबन के लिए बड़े होठों की गोलाई को धरती के आकार की उपमा और तेरी कमर की लहरन को सागर के सांस लेने की तुलना देना बहुत ही हास्यास्पद सा लगना था। सो मैंने ऐसा कुछ नहीं किया तुझे। तेरी मेरे आंगन में बच्चे खिला सकने की ख्वाहिश को और युद्ध की समुचिता को एक ही कतार में खड़ा करना मेरे लिए संभव नहीं हुआ। और अब मैं विदा होता हूँ मेरे दोस्त। हम याद रखेंगे कि दिन में लोहार की भट्टी की भांति तपते अपने गांव के टीले रात को फूलों की तरह महक उठते हैं और चांदनी में रस भरे टोंक के ढेरों पर लेटकर स्वर्ग को गाली देना बहुत संगीतमय होता है। हाँ, यह हमें याद रखना पड़ेगा, क्योंकि जब दिल की जेबों में कुछ नहीं होता, याद करना बहुत ही सुखदाई लगता है। मैं इस विदाई की घड़ी धन्यवाद करना चाहता हूँ उन सब हसीन चीज़ों का जो हमारी मुलाकातों पर तंबू की तरह तनती रही, और उन आम जगहों का जो हमारे मिलने पर हसीन हो गई। मैं धन्यवाद करता हूँ अपने सिर पर ठहर जाने वाली तेरी तरह हल्की और गीतों भरी पवन का, जो मेरा दिल लगाए रखती रही तेरा इंतज़ार करते। आड़ पर उगे रेशमी घास का, जो तेरी दुमकती चाल के आगे सदा बिछ बिछ गया। टिंडों में से झड़ी कपास का,
जिन्होंने कभी कोई ऐतराज़ न किया और सदा मुस्कुराकर हमारे लिए सेज बन गई। ईख पर तैनात पिड्डियों का, जिन्होंने आने जाने वालों की खबर रखी। जवान हुए गेहूं का, जो हमें बैठे ना सही लेटे हुए तो ढकता रहा। मैं धन्यवाद करता हूँ सरसों के छोटे छोटे फूलों का, जिन्होंने मुझे कई बार बख्शा अवसर पराग के सर तेरे बालों में से झाड़ने का। मैं मनुष्य हूँ, बहुत कुछ छोटा छोटा जोड़कर बना हूँ, और उन सब चीज़ों के लिए जिन्होंने मुझको बिखर जाने से बचाए रखा, मेरे पास बहुत शुक्राना है। मैं धन्यवाद करना चाहता हूँ। प्यार करना बहुत ही सहज है, जैसे कि जुल्म को सहते हुए अपने आप को लड़ाई के लिए तैयार करना, या जैसे गुप्तवास में लगी हुई गोली का किसी झोपड़ी में पड़े रहकर जख्म भरने वाले दिन की कोई कल्पना करें। प्यार करना और लड़ना, प्यार करना और लड़ सकना, जीने पर ईमान ले आना मेरे दोस्त, यही होता है। धूप की तरह धरती पर खिल जाना और फिर आलिंगन में सिमट जाना, बारूद की तरह भड़क उठना और चारों दिशाओं में गूंज जाना, जीने का यही सलीका होता है। प्यार करना और जीना उन्हें कभी नहीं आएगा जिन्हें ज़िंदगी ने बनिया बना दिया है। जिस्मों का रिश्ता समझ सकना, खुशी और नफ़रत में कभी लीक न खींचना, ज़िंदगी के फैले हुए आकार पर फिदा होना, सहम कर चीर कर मिलना, सहम को चीर कर मिलना और विदा होना, बहुत सुरम गति का काम होता है मेरे दोस्त। मैं अब विदा होता हूँ। तो भूल जाना मैंने तुम्हें किस तरह पलकों में पालकर जवान किया, कि मेरी नज़रों ने क्या कुछ नहीं किया तेरे नक्शों की धार बांधने में, कि मेरे चुंबनों ने कितना खूबसूरत कर दिया तेरा चेहरा, कि मेरे आलिंगनों ने तेरा मोम जैसा बदन कैसे सांचे में ढाला। तो ये सभी कुछ भूल जाना मेरे दोस्त, सिवा इसके कि मुझे जीने की बहुत इच्छा थी, कि मैं गले तक ज़िंदगी में डूब जाना चाहता था। मेरे भी हिस्से का जी लेना मेरे दोस्त, मेरे भी हिस्से का जी लेना।